मैं हूं आग का पंख। अंधेरी रात में जब सब सोते हैं, मैं आसमान को आग से रंग देती हूं। कहते हैं मुझे देखना सौभाग्य है, लेकिन मेरे करीब आना विनाश। प्राचीन कथाओं में मुझे फीनिक्स कहते हैं, राख से जन्म लेने वाला अमर पक्षी। मेरे पंख सूर्य की तरह जलते हैं और मेरी चीख सुनते ही अंधेरे भी कांप उठते हैं। सदियों से लोग मुझे ढूंढ रहे हैं, पर मैं सिर्फ उन्हीं को दिखती हूं जिनकी किस्मत में मेरी आग लिखी हो। क्या तुम तैयार हो मेरी जलती उड़ान देखने के लिए? अगर रहस्य अच्छे लगते हैं तो सब्सक्राइब करो और इस आग को फैलने दो।